खरगोन जिले में एक मजार द्वारा सांस लेने का मामला संज्ञान में आया है। दरअसल खरगोन के ग्राम गोपालपुर में एक मजार द्वारा सांस लिए जाने की बात को लेकर ग्राम सहित क्षेत्र में लोगों का हुजूम लग गया। ग्रामीणों की माने तो रात 8 बजे से मजार ने सांस लेना शुरू कर दी। ग्रामीणों ने इस बात का खुलासा किया है कि गोपालपुर में इस 100 साल पुराने इस मजार द्वारा सांस लिए जाने के दृश्य को कुछ लोगों ने करीब से देखा है, जिसकी चर्चा फैलते ही लोगों की भीड़ जमा हो गई। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान ग्रामीणों ने बताया है कि ये कुदरत का करिश्मा है या आवाम की से कुछ गलती हुई है, जिसे लेकर हम आसपास की सफाई के साथ साथ कुरान का पाठ भी कर रहे हैं। वहीं वैज्ञानिक अजय कुमार नारमदेव की माने तो इस घटना की वैज्ञानिक पुष्टि करना ज़रूरी है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि लोगों की धर्म के प्रति आस्था ज़रूरी है, लेकिन किसी ने ढकोसला किया है तो उसे दंडित किया जाएगा। सरकार की मजार है और यहाँ पे कल शाम 8 बजे ईसा के अजान के पहले सांस लेते हुए देखा। एक अमजद खान और एक रमजान, 2-3 जनों ने इनको सबको बताया। सब लोग इकट्ठा हुए, सबने देखा आके। और खरगोन भी खबर फैल गई तो खरगोन से बहुत सारी पब्लिक देखने के लिए आई थी। ये मजार करीबन 100 साल पुरानी है। क्या मानते हैं आप इसमें? ये कुदरत का करिश्मा है। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मुकीम शेख है। कुरान खन्नी वगैरह करवा रहे हैं अभी। बजे के समथिंग ये मजार सांस ले रही थी। ये समझो कि एक चक्कर तो अभी 8 रोज पहले भी हुआ था ये। तो नाम है अब्दुल कादिर जिलानी इनका। वजह सांस मजार ले रही थी, बहुत सारी पब्लिक आई थी और ये मजार करीबन 100 साल पुरानी है। नाम है अब्दुल कादिर जिलानी। क्या पहली बार ऐसी घटना होती है? ये दूसरी बार हुई है। आज के 8 रोज पहले भी ये घटना हुई थी, सुबह फजर की नमाज के टाइम पे। आप इसे कुदरत का करिश्मा मानते हैं? कुदरत का करिश्मा है, या फिर हो सकता है कि कुछ गलतियां हुई हो आवाम से, यहाँ के जो रहने वाले उनसे कोई गलती हुई, इस वजह से भी हो सकता है। मतलब एक तरह की नाराजगी भी हो सकती है। हाँ, नाराजगी भी हो सकती है। साफ सफाई चल रही, कर दी साफ सफाई। सांस की आवाज किस तरह आ रही थी? क्या आवाज? सांस मतलब वो इंसान के साथ सांस लेता और पेट नीचे ऊपर होता है, ऐसा मतलब पूरा सीना उठता था उनका, सीने के पास से जैसा हार डाले थे, हार पूरे। या उसमें कोई जुगाड़ भी करा हो, क्योंकि आप भी गए थे, मीडिया कर्मी भी गए थे, आप वहाँ फिल्मांकन करा, लोगों से बात करी, पर आपने दरगाह के चादर हटा करके उसको देखने की कोशिश, हिम्मत भी नहीं है आपकी। आप भी नहीं कर सकते, ना मैं भी नहीं कर सकता। चादर तो हटी हुई थी। हाँ, तो वो वहाँ अगर इस प्रकार का कुछ है तो उसकी जांच करवाना चाहिए। और प्रशासन तो निष्पक्ष है। ऐसी स्थिति में जिला प्रशासन को किसी साइंटिस्ट को भेज करके उसकी व्यवस्थित जांच करानी चाहिए और उसको सच्चाई को सामने लाना चाहिए। ये सर अचानक आवाज आई थी, सांसों की आवाज आ रही। हाँ, बहुत कुछ होता है। मतलब ये कोई पहली घटना नहीं है। अगर आप मेरे पास बैठेंगे तो मैं अभी 3 घंटे ऐसी बहुत सारी घटनाएं सुना सकता हूँ, है ना। तो इसमें कोई तंत्र नहीं है और लोगों को आस्थाएं बना के रखना है। दुनिया में अगर धर्म रहेगा तो नैतिकता रहेगी। जिन घरों में भी देव स्थापनाएं है, वहाँ के लोग कभी गुनाह नहीं करते, अपराध नहीं करते, वो बड़े सात्विक होते हैं। तो विज्ञान, खाली विज्ञान की बपोती ना रहे, लोग धर्म आस्था से भी जुड़े रहे। पर अगर आप बीमार है तो आपका इलाज धर्म नहीं कर सकता, आपको कोई न कोई दवाई लेना पड़ेगी। क्या सर जांच होना चाहिए? मतलब हाँ, जांच होना चाहिए और वैज्ञानिक जांच होना चाहिए। और जिला प्रशासन के पास वैज्ञानिकों की कोई कमी नहीं है। वो उसकी व्यवस्थित जांच करा करके सच्चाई सामने लाना चाहिए और जिन लोगों ने इस प्रकार का ढकोसला करा उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई भी होना चाहिए। क्या नाम सर आपका पूरा? मुझे अजय कुमार नारमदेव कहते हैं और मैं पिछले 40 वर्षों से अंधश्रद्धा निर्मूलन और सच तो कुछ और है ना, चमत्कारों की वैज्ञानिक व्याख्या पर गांव-गांव में जाकर के कार्यक्रम देता हूं और मैं गर्व से अपने आप को एक वैज्ञानिक कहता हूं। पर मैं नास्तिक नहीं हूं, मैं भी धर्म आस्था से जुड़ा हुआ हूं।